बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। ये आपके सामने मेरे आज कबूतर तकरीबन बाहर फैंसी कबूतर बाहर आए हुए हैं, तो मैंने सोचा अपने दोस्तों को भी दिखा दूं। ये मेरे वाइट पेमोरियल और ये ब्लैक मैगपाई और ये नारवश और ये जो कबूतर हैं मेरे आपके सामने देख सकते हैं। ये मैंने इसीलिए आपको पकड़ के दिखा रहा हूँ। ये देखें, ये मेरे फैंसी कबूतर मैंने अभी बाहर निकाले हैं, तो आप